हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग मौजूद हैं गौसिया रेस्टोरेंट पे, जो कि हुसैनाबाद का बहुत पुराना और मशहूर रेस्टोरेंट है। तो यहाँ पे हमने ऑर्डर की गिरफ्ट, जिसकी आंखें भाई साहब बहुत ही खौफनाक थी। इसके बाद जिंगर और चाउमीन। अब जो तो हिम्मत करके हमने फिश ट्राई की। भाई साहब एक नंबर, क्या जूसी टेंडर मसालेदार चटपटी लजीज लजीज फिश है। यकीन नहीं आता तो आप लोग भी खा के देख लीजिए, है ना मजे की। अभी कॉल से और फ्राइज को लबाबदार करके ओहो हो बचपन की यादें ताजा हो गई। डिलिशियस। और अब बारी आ चुकी है इस जिंगर की, जो लुक वाइज काफी डिलिशियस लग रहा है। डिलिशियस, क्या जूसी और टेंडर है, मजा ही आ गया। और ये स्पगेटी तो चेक करो दोस्तों। ओ भाई साहब, मजा आ गया दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आपको भी इतने मजेदार किस्म के खाने खाने हैं तो टाइम इसके बगैर फटाफट से हुसैनाबाद गौसिया पे पहुंचिए। बाय।